हेलो स्टूडेंट्स, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास फर्स्ट, हाउ आर यू ऑल? आई होप ऑल आर वेरी वेल एंड हैविंग अ गुड हेल्थ. डियर स्टूडेंट्स, एज वेल एज वी आर डूइंग द रिविजन वर्क इन जी के, ओके, सो ऑल ऑफ यू फर्स्टली लेट्स टेक आउट योर जी के बुक एंड टूडे वी विल रिवाइज अबाउट द चैप्टर 7 and 8, ओके. चैप्टर 7 and 8 ऑलरेडी वी हैव रिवाइज अप टू चैप्टर 6. Hope students, you all have also written down the exercises. You all have written down the exercises and you have revised also your syllabus, your chapters up to 6. Okay? And that's why today I'm here with the chapter 7. And the page number is also 7 there. Theek hai? Same page number aapka hai. Page number bhi aap 7 hai. And this chapter is about India, my country. India, my country means in the chapter we will see and we will read about some India's symbols. ठीक है ना, कुछ symbols के बारे में हम read करेंगे. So start from here. Identify the national symbol of India. Identify the national symbol of India means whatever national symbols are given here of India's. Okay, you have to identify first one and then you have to write down these name below to these pictures. Okay, so first of all you have a box here and in this box, or you can just call it help box. In this box some symbols are given there which you have to write down below to these pictures. So let me make you read first. First tiger, second lotus, third hockey, next mango, next tiranga, ganga, Ashok pillar, peacock, banyan tree and gangetic dolphin. Okay, gangetic dolphin. Clear? Okay, so now let's start to read about these national symbols. Which will start from here? Students, the first picture you have, as you can see, and there's also written the name. Okay? Yes, which type of picture is this? There's a picture of your national flag. नेशनल फ्लैग की पिक्चर आप लोगों ने देखी है ना. मीन्स इन एवरी ईयर ऑन 15th अगस्त, ओके, 26 जनवरी, वी ऑलवेज यूज टू फ्लैग आवर होस्ट आवर फ्लैग. ठीक है ना, क्या करते हैं, फ्लैग होस्टिंग करते हैं ना. तो ये आपका क्या है, नेशनल फ्लैग है. ओके, सो व्हाट इज़ द नेशनल सिंबल ऑफ दिस नेशनल फ्लैग. नेशनल सिंबल क्या होता है नेशनल फ्लैग का, टेल मी. और वॉट इज योर नेशनल फ्लैग, दैट इज योर तिरंगा. वॉट इज इट, तिरंगा, वी कॉल इट तिरंगा ऑल्सो. स्पेलिंग इज दैट टी आई आर ए एन जी ए, के तिरंगा. एंड द नेक्स्ट वन यू हैव, नेक्स्ट पिक्चर यू हैव, ओके, विच इज द फ्लावर एंड इट्स फ्लावर और लोटस. ओके, सो योर क्वेश्चन विल बी लाइक वॉट इज योर नेशनल फ्लावर और वॉट इज द नेशनल फ्लावर सिंबल. ओके, सो नेशनल फ्लावर इज दैट यू लोटस. लोटस, ओके स्टूडेंट, सो योर नेशनल फ्लावर इज कॉल्ड लोटस. एंड थर्ड वन यू हैव, एज यू कैन सी देयर इज अ पिक्चर एंड एवरी वन कैन आइडेंटिफाई टू दिस पिक्चर बिकॉज इट इज द पिक्चर ऑफ अ फ्रूट एंड आई होप ऑल स्टूडेंट्स लाइक्स टू ईट दिस फ्रूट. डू यू लाइक दिस फ्रूट? आर फर्स्ट कैन यू आइडेंटिफाई टू दिस फ्रूट, क्या आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कौन सी फ्रूट है? येस, इट्स जस्ट अ मैंगो फ्रूट एंड मैंगो इज द नेशनल फ्रूट. ओके, विच इज अ नेशनल फ्रूट, मैंगो इज द नेशनल फ्रूट. नेशनल सिंबल क्या है, नेशनल फ्रूट सिंबल मैंगो है. होप स्टूडेंट्स यू आर लाइक टू ईट, यू आर लाइक टू हैव. नेक्स्ट यू हैव, नेक्स्ट पिक्चर इज अबाउट अ पीकॉक. देयर इज अ पीकॉक पिक्चर ना, येस. सो स्टूडेंट्स, व्हाट इज योर नेशनल बर्ड, देयर इज रिटन बिलो नेशनल बर्ड. सो देयर विल बी क्वेश्चन विच इज योर नेशनल बर्ड और व्हाट इज योर नेशनल बर्ड नेम. ओके, सो योर नेशनल बर्ड इज पीकॉक. विच इज योर नेशनल बर्ड, पीकॉक, पी ई ए सी ओ सी के. ठीक है ना, पीकॉक नेशनल बर्ड है. नेक्स्ट आपका है 5 नंबर, ओके, and there is also given a picture and in this picture there is a tiger, okay, who is just sitting on the floor. to ye kya hai, national animal. which is a national animal or what is a national animal, national animal kya hai aapka. okay students,
So national, what is a national animal? National animal is called tiger. Okay, national animal is called tiger. And the next one, 6 you have, as you can see, it is called the national emblem. What is a national emblem? It is called the Ashok pillar. It is called the Ashok pillar. National emblem is called Ashok pillar. Next we have, next there is a picture, and it is a picture of a tree. And students, whatever things we all are reading in this chapter, these all are the level on national. Okay, we are reading about the national things, national symbol. So national tree, which is a national tree? A national tree is called banyan tree. There's a picture of a banyan tree. देखिए banyan tree कैसी होती है, ठीक है? banyan ने आगे आप tree add कर देंगे, clear? Okay, come on next. Yes, as everyone knows very well, the national game of the national, which is a national game? National game is called hockey. Hockey आपका क्या है? National game है ना? Spelling क्या होगी आपकी hockey की? HOCKEY. हॉकी जो है वो नेशनल गेम है. एंड नेक्स्ट पिक्चर इज अबाउट रिवर. नेक्स्ट पिक्चर इज अबाउट रिवर. एंड विच इज योर नेशनल रिवर? आर वॉट विल यू कॉल टू योर नेशनल रिवर? नेशनल रिवर इज कॉल्ड गंगा. विच रिवर इज द नेशनल रिवर? दैट्स योर गंगा. स्पेलिंग GNGA, गंगा. ओके, द नेक्स्ट पिक्चर एंड लास्ट वन इज दैट there's a what? National aquatic animal. National aquatic animal. So students, have you seen dolphin? Have you seen ever dolphin? आपने कभी dolphin देखा है? Dolphin animal. देखिए ये जो picture है वो just dolphin की तरह दिख रही है ना. Yes, it's a dolphin and it's your national aquatic animal. It's called gangetic dolphin. Gangetic dolphin. ठीक है, कौन सी animal ये आपकी है? Gangetic dolphin. Clear? Okay, now let me read at once also. National flag is called Tiranga. National flower is called lotus. National fruit is called mango. National bird is called peacock. National animal is called tiger. National emblem is called Ashok pillar. National tree is called banyan. Next, national game is called hockey. National river is called Ganga. And the next one you have, national aquatic animal is called gangetic dolphin. Okay students, so as well as today there was revise about two chapter. So chapter 7 is completed. Now it's time to move to the next chapter, which will be your chapter 8. So let's come on to revise that one. Start now. Dear all, let's take out your book. Sab log book open kar lijiye apni. And देखिए now I'm on page number 8. ठीक है ना, अब मैं page number 8 पे हूँ. So all of you, let's come with me also on page number 8. And in this chapter we have to read about places of worship. Places of worship. What is the meaning of worship? Means prayer करना, प्रार्थना करना, पूजा करना. ठीक है ना, जहाँ दुआ मांगना, जो भी आप कह सकते हो. लोग अपने अलग अलग रिलीजन में अलग अलग वर्ड का यूज़ करते हैं. दैट्स व्हाई आई हैव टोल्ड यू ऑल. मैंने आप लोगों को सारे वर्ड्स का यूज़ किया है, मैंने आप लोगों को सारा वर्ड बताया है. ठीक है, प्लेसेस मीन्स स्थान ऑफ वर्शिप. मीन्स स्टूडेंट्स, एज यू ऑल नो, इन आवर कंट्री, ओके, देयर आर सो मेनी different religions and all the peoples belong also from the different religion. सब लोग अपने अलग अलग religion, अलग अलग धर्म से belong करते हैं. और जिस जिस religion से वो लोग belong करते हैं, according to that they worship there. Okay, they worship or they go to that place for worship, or they go or they take their things, they take their meal, they take their they use their clothes. ठीक है ना, ये सारे means सबके different होते हैं. और उनकी जो स्पेशली जो उनकी वर्शिप करने की जो प्लेस होती है, जो उनको जो प्रार्थना एंड प्रेयर करने का जो प्लेस होता है, वो भी डिफरेंट होता है अकॉर्डिंग टू रिलीजन. ठीक है ना, सो टुडे वी हैव सम नेम्स. ठीक है, आज हमारे पास कुछ नेम है विद द पिक्चर्स, देन वी विल अंडरस्टैंड दैट. ओके, अंडरस्टैंड अबाउट दीज प्लेसेज ऑफ वर्शिप वेयर पीपल यूज टू गो फॉर द वर्शिप ऑफ द डिफरेंट रिलीजन. सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग. चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ, आप लोगों को बताती हूँ पहले कैसे हम लोग देखेंगे. आइडेंटिफाई द फॉलोइंग प्लेसेज ऑफ वर्शिप एंड नेम देम. आइडेंटिफाई द फॉलोइंग प्लेसेज ऑफ वर्शिप. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू आइडेंटिफाई दिस फॉलोइंग
worships places and name them. और देन आपको उसके नेम राइट करना है. टेक हेल्प फ्रॉम द क्लूज गिवन इन द बॉक्स एंड यू कैन ऑल्सो टेक हेल्प फ्रॉम द बॉक्स. यहाँ पे देखिए आपका एक बॉक्स है. इस बॉक्स की हेल्प से आप क्या करेंगे, इनके नेम को इनके पिक्चर्स के बिलो पे आप इनके नेम को नोट डाउन करेंगे. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स स्टार्ट टू रीड दीज. फर्स्ट गुरुद्वारा, सेकेंड मास्क, थर्ड चर्च एंड फोर्थ टेम्पल. ठीक है, फर्स्ट गुरुद्वारा, सेकेंड मास्क, ओके, एंड थर्ड चर्च एंड टेम्पल. लेट मी टेल यू अबाउट द गुरुद्वारा. ओके, हु गोज़ टू वर्शिप इन गुरुद्वारा. गुरुद्वारा में कौन लोग वर्शिप करने जाते हैं, कौन लोग पूजा करने जाते हैं? सिख पीपल जाते हैं. जो सिख रिलीजन के जो लोग होते हैं ना, सिख रिलीजन के लोग होते हैं ना, वो लोग कहाँ जाते हैं पूजा करने, प्रेयर करने, प्रार्थना करने? वो कहाँ जाते हैं बेटा, बताइए? वो लोग गुरुद्वारा में जाते हैं. ओके, एंड सेकेंड वन यू हैव मास्क. स्ट्रेंथ, होप आई नो स्ट्रेंथ नोज अबाउट इट. मास्क जो है, मास्क्यू, आप इसको मास्क्यू कह सकते हो, मास्क्यू. तो मास्क्यू में कौन लोग जाते हैं? यहाँ पे मुस्लिम गोज टू मास्क्यू फॉर वर्शिप. मुस्लिम लोग जो होते हैं वो प्रेयर करने के लिए, प्रार्थना करने के लिए, वो लोग मास्क्यू में जाते हैं. ठीक है, नेक्स्ट चर्च. नेक्स्ट इज योर चर्च. नेक्स्ट कब का क्या है? चर्च, यस. क्रिश्चियन, जो क्रिश्चियन पीपल होते हैं, जो क्रिश्चियन रिलीजन से रिलेटेड होते हैं, बिलोंग करते हैं, वो लोग प्रेयर करने कहाँ जाते हैं? वेयर डू दे गो टू फॉर वर्शिप आर प्रेयर? कहाँ जाते हैं वो लोग चर्च में जाते हैं. एंड द लास्ट वन यू हैव टेम्पल. यस, हिंदू गोज टू टेम्पल फॉर देयर वर्शिप. जो हिंदू लोग होते हैं अपने रिलीजन के अकॉर्डिंग, वो लोग टेम्पल में, मीन्स मंदिर में जाते हैं वर्शिप करने के लिए. सो स्टूडेंट्स, इस तरह से आपके जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप हैं, डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन से डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस हैं. तो चलिए हम लोग एक्सरसाइजेस को भी देख लेते हैं. फर्स्ट पिक्चर स्टूडेंट्स, ये फर्स्ट पिक्चर इज अबाउट द टेम्पल. ओके, इट इज़ द पिक्चर ऑफ अ टेम्पल. ठीक है, यहाँ टेम्पल है जहाँ पे हिंदूज जो होते हैं वो वर्शिप करने जाते हैं. नेक्स्ट आपका है, नेक्स्ट पिक्चर इज जस्ट लुकिंग लाइक अ चर्च. हैव यू सीन एवर एनी चर्च? हैव यू सीन एवर, क्या आप लोगों ने कोई चर्च देखा है? ओके, इफ़ यू हैव सीन दैट्स गुड. इफ़ यू हैवन सीन सो नो वरी, यू कैन सी. इफ़ यू विल हैव टाइम सो आप देख सकते हो. और ये जो है आपका चर्च है जहाँ पे क्रिश्चियन जो रिलीजन के होते हैं, क्रिश्चियन पीपल जो होते हैं, वो लोग अपने प्रेयर करने के लिए, गॉड से प्रे करने के लिए, प्रार्थना करने के लिए इस प्लेस पे जाते हैं. नेक्स्ट आपका है, नेक्स्ट मॉस्क्यू. यू कैन सी द पिक्चर ऑफ मॉस्क्यू. स्ट्रेंथ, इफ़ यू विल अंडरस्टैंड टू द चैप्टर. सो इफ़ यू आर गेटिंग दीज टाइप ऑफ थिंग्स एनी वेयर, सो यू कैन आइडेंटिफाई. अगर आप अच्छे से पिक्चर्स को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, सो विदाउट आस्किंग टू एनी वन यू कैन अंडरस्टैंड दैट इज योर चर्च, गुरुद्वारा और वॉट एवर. ठीक है, तो आप देख करके आप फाइंड कर लोगे, आइडेंटिफाई कर लोगे कि ये कौन सी जगह है, मास्क्यू है, गुरुद्वारा है, या चर्च है, या टेम्पल है. ठीक है, तो ये देखिए मास्क्यू है. ठीक है ना, यहाँ पे पिक्चर मॉस्की की है जहाँ पे मुस्लिम लोग जो हैं वो प्रेयर करने जाते हैं. ठीक है, वो प्रेयर करने जाते हैं, वर्शिप करने जाते हैं. एंड द लास्ट वन यू हैव गुरुद्वारा. लास्ट वन क्या है आपका? गुरुद्वारा. देखिए गुरुद्वारा जो है इस तरह से बनी होती है गुरुद्वारा, और यहाँ पे सिख पीपल जो होते हैं, सिख रिलीजन के जो लोग होते हैं, वो वर्शिप करने के लिए, गॉड से प्रे करने के लिए, प्रार्थना करने के लिए वो गुरुद्वारे में जाते हैं. ओके स्टूडेंट्स, आई हैव रिटन दिस ऑल इन मॉस्की, गुरुद्वारा, चर्च एंड टेम्पल. ओके स्टूडेंट्स, होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड द चैप्टर 7 and 8. ओके, सो इफ़ यू हैवन फिल योर बुक, सो लेट्स फिल योर बुक टूडे एंड ऑल्सो लर्न इट, रिवाइज इट वेरी वेल, बिकॉज दीज ऑल द चैप्टर्स आर इन योर सिलेबस. सो लेट्स स्टार्ट टू रिवाइज एंड लर्न एट होम वेल. ओके, नाउ नेक्स्ट डे आई विल कम विद द नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट टॉपिक. ओके, सो नाउ थैंक यू, हैव अ नाइस डे.